नमस्कार साथियों, हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। आज का ब्लॉग होगा पुराना टायर। तो गिरन टायर सर्विस के दुकान में आने का प्रयास करें, गढ़शंकर रोड, नमशहर। यहाँ पर मिलता है सभी कंपनी का टायर, नया पुराना। तो ट्रैक्टर टायर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सिंटू मंडल 4092। सभी साइज के यहाँ टायर मिलता है, नया पुराना। वीडियो बना लो खराब है, वीडियो वाला काम खराब है। हाँ, वीडियो नहीं बने कैसे होते हैं? क्या को टायर उठेलो नहीं उठेलो क्या देख लो? दुकान में जब काम करे थे वीडियो बंद करते हैं। हाँ, वीडियो की करता है पूर्णिया बिहार से, कोई बात नहीं। कमेटी सही है वीडियो में। जब सुबह सुबह टायर उठा रहे हैं। इनका साथ का कहाँ है? 1368 है अपोलो। है ले लो कहीं जा दो है ऊपर वही बोलता वो ये पे दे दो। हाल वाला है अपोलो कृषि गोल्ड 1428। सब का दबे जो फिर कोई पेपर याद है भगर पे करते ही है। तो होते वहां इन दोनों जोड़ी लगा दिए। रहना था एकरो साथ वाला है तो गली में घुसबो खाली जगह तो आगे एगो छे तो दूसरो हेबे करते की दूसरो अंतर नहीं लगेगा। दूसरो ऐसे कि खोजबे तब। हाँ सही बात, ये बात सही किया सुनील भाई ने कि ये दोनों साथ है टायर तो एक जोड़ी लग जाएंगे। नहीं, इनके साथ का मिलेगा तब ना लगाएगा। सही बोला, उसका साथ गलती हमसे हुआ, तुमसे नहीं। आजा सलमान। हाँ इन्हें लगेगा अब। छोड़ दो ना, है साथ का है 14 है। तो वो 14 है, 16 है। 16 निकलेगा तो फ्री इनाम करेंगे आपको। ये इसको दागर है यार। चल वो पियाएगा 14 और 28 अपना बुद्धि से। चल तेरा वीडियो बंद हो गया तो एनो ऊपर दे दे, ये दे ऊपर दे दे। इसको बंद नहीं होने देते हैं हम, इतना गारंटी है। गुड्डी देख रहे हैं इनके बराबर उनके साथ कटा घर का वही ये क्या पत्थर बेलगट उठा दो। ये और देंगे यार, तेरा सही माल दोबारा उधर दे दे के दोबारा तो जरा जोड़ी टायर वो भी जोड़ी है 14 और 28। चलो आप 200 टायर लगाओ। हम तो माले नहीं है, उतना कम है। 1328 कहाँ उठाना है? माले नहीं है तो साइज क्या बता। चलो फ्रेश टायर है पैसे। ये तो साइड कर ओ साइड हो तुम उधर से। यार ये कम ना करिए जगह ले आए तो। हां किधर रखना है? और दे जाने दे सही बात बोला। चाका नु उठा पावर दियो आज। चाका तो ए पन्नी उठा के बंटी गला में लटकाइयो, बात ने टाकम करियो। चलो उठवा दो चल। बात करता नहीं कभी हूं कि चिट्टी कोटी के गंदी को ऐसे लगाता ओ कोई नहीं, कम करना है तो कपड़े गंदे तो होने ही है। अगर मोबाइल और दे दे और उधर पड़े सेट दे देते रखते हैं। ये कबार है इन्हें पकाना थोड़ी है। अरे मोदी आएगा तो इसका बहुत दाम लगेगा। बहुत
पैसा मिलेगा काम रखवा घर का देबे हाँ ज्यादा था अलायंस के टायर पर रखो मानो छे यार खड़ा करके जालन दे उतर नहीं सुनो भांग बढ़िया काम चल रहा सेट दियो सारे चल गया पानी का पानी भी हाँ तो नहीं दो यार अल्लाह यार अपनी पेंटिंग में अभी कितने कितना बाबी ये सिर्फ बाबी ये ने दूसरे बुरे ही है पेंटिंग फोन की चाह हाँ कितने बाबा तू मैं क्या कितने एक गरी लगा गया यार यही तो दूसरी लगाना सी वो यही है थे आधे इतने डब्बी नहीं ये बनानी करना है सर खाली यार बाद में बना लेंगे उठे जाओगे लाली का बॉन्ड पटिया नहीं देखो चक टायर से गाए थे आएगा हम चार टांग दे लवा कितने के दे लवा आए इधर मार दे गली में इधर हो जाओ उधर लवा बनाने उधर जा गए दो आप पेपर लेकर आऊंगा ना तमाकू ले आए हां बढ़िया हरियाणा में मकान कराओ वो चल आ जाए तू आजा कोड़ी बन जा चलो देख इस टायर में कितने बंदे लगे हुए हैं ये तो 6 बंदे लगे 6 बंदे लड्डू मांगू जाना चाहिए चलो क्या करेगा बच्चे भी नहीं मरका लगा अरे कितना माल है यार जनो दे तंग तेरे अबे नाम ले बे है काम कर ला पहले बोले बोल ओकरा मारता वाला कहां टायर लगा दे तू पते आ दे का है गांव खाली से उठा दे ना रखवा देखो ओ तो ओरा खाली जगह पर बोले घर के वाला हेलो भाई हाँ इधर है अपोलो का है इधर बोलवा आजा अब आए हाँ इधर बोलवा एक हो रहा 14 13 से 28 है ऊपर वाला है ना हाँ ये वाला देख तू ये तेरा वाला उठे यार चलाओ पहला चल इधर आ जाओ गली में इधर चल चल कहाँ जा रहा है उधर जाना इधर आना है इधर नहीं जाना है करो सीधा लंबू अरे लंबू अब तो अब एक और बार दो 12/4/28 सीएट का सारी तंदूर में है ना ये तो का मार का वाला टायर मार का है टायर मोबाइल लेकर आए मैं इधर जाओ हरिया जो हो गया हरियाणा यार पता निकल गया होना कितने छोटा मेरा पूरी तरह से चटनी डाल या तो आलू पड़ा होते हां दे मॉडल देख रहे हैं मॉडल देख मॉडल सही मॉडल 14/28 ऐसे दे हरिया 15 15 मॉडल
15 में 11-15 लगा 2-3 टायर कंचो बात हो जाता है इतने 10 बजे तक 10 बजे साढ़े 11 बजे ये सही ये रुक चार थे कितने ओ ऊपर ले नु मान ओए फोन डिग गया तेरा फोन देख गया कोई